अस्सलाम वालेकुम सारे दोस्तां नू। उम्मीद है सारे ठीक ठाक हो, सो खैर खैरियत नाल हो। मेरा नाम मोहम्मद इसमाइल है और मैं एक चैनल बनाया इसमाइल शिकारी। आज मैं थोड़ा काम करना तो मैं कहा चलो वीडियो बना लो ना, काम कर लो। खुदा चाहते उहदे अंदर रखना पे इत्थे शाम के टाइम धुप बड़ी होंदी है। इत्थे जगह बनाऊंगा खुडे दी। मैं आप तैयब दोस्त नू लाया, मेरे कल तो समान साइड ते नहीं होंदा। मैं कहा चलो यार हेल्प कर दे सी। ओ यार चार साइड ते रखी।